वेलकम टू माय न्यू सीरीज बर्गर रिव्यू शो। और आज हम रिव्यू करने वाले हैं लुई बर्गर। और कुछ ऐसी पैकिंग है इसकी। मैंने मंगाया लुइस फ्राइड चिकन बर्गर। ये आया 305 का आफ्टर डिस्काउंट। एंड देखते हैं कैसा है ये दिखने में और खाने में। कुछ ऐसा दिखता है ये बर्गर की पैकेजिंग। लुइस बर्गर का लुइस फ्राइड चिकन बर्गर। आई थिंक इट इज वेरी गुड, वेरी गुड। बहुत ही सॉफ्ट बन, बहुत ही क्रिस्पी पैटी, बहुत ही जूसी इसका चिकन। लेटस का भी क्रिस्पी टेस्ट आ रहा है विद द बटर्ड बंस। तो पहले ही बता दूं कि मैं स्कोरिंग बहुत ही स्ट्रिक्ट देने वाला हूँ एंड शायद हमें हार्डली ही कोई 10 on 10 मिलेगा। आई वुड रेटेड 7.9 आउट ऑफ 10। इट इज रियली वेरी गुड। मैं थोड़ी इसमें क्या और प्रेफर करूंगा, a little bit of more sweet mayo, तो ये I think 8.5 हो जाता है। So yeah, that is my review of the Louis chicken burger।